जिस माइक्रोवेव को सब लोग इतने मजे से यूज कर रहे हैं, कहीं वो आपके परिवार को कैंसर तो नहीं दे रहा। भारत में हर साल 7 लाख से भी ज्यादा लोगों को कैंसर होता है। इसमें माइक्रोवेव का कितना रोल है, चलिए समझते हैं। रेडिएशन से कैंसर का रिस्क बढ़ता है अगर वो हमारे सेल्स के डीएनए तक पहुंचकर उसको डैमेज करे, लेकिन ये सिर्फ हाई एनर्जी आयनाइजिंग रेडिएशन से होता है, जैसे एक्स रेज, गामा रेज। माइक्रोवेव रेडिएशन नॉन आयनाइजिंग होती है, लो एनर्जी वाली होती है। ये सेल्स के अंदर एंटर ही नहीं कर सकती, डीएनए को डैमेज करना तो दूर की बात है। इसलिए माइक्रोवेव का कैंसर के बढ़ते केसेस से कोई लेना देना नहीं है। माइक्रोवेव 100% सेफ है अगर उसे सही तरीके से यूज किया जाए।